मूवीज, पॉडकास्ट, ऑडियो बुक्स या वीडियो गेम, इन सब में जो सबसे क्रूशियल रोल प्ले करती है वो है ऑडियो। लेकिन हाई क्वालिटी ऑडियो प्रोड्यूस करना एक बहुत ही चैलेंजिंग पार्ट हो सकता है। आपको एक अच्छा माइक्रोफोन चाहिए, एक अच्छा साउंड रिकॉर्डर चाहिए, साउंड रिकॉर्डिंग का एनवायरनमेंट चाहिए, फिर उस साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए एक सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट होगी और इसके बाद आपको चाहिए होंगे वॉइस आर्टिस्ट। नाउ व्हाट इफ अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको क्वालिटी साउंड के लिए ये सब चीजों की रिक्वायरमेंट नहीं है, बल्कि सिर्फ एक एआई टूल चाहिए जिसमें आप अपने कीबोर्ड की मदद से एक टेक्स्ट प्रॉम्प्ट टाइप करके जैसी साउंड आप चाहते हैं वैसी अचीव कर सकते हैं। अब ये सुनने में तो ऐसा लगता है जैसे कोई साइ-फाई मूवी का सीन हो, लेकिन ये एक्चुअली पॉसिबल है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे मेटा के ऑडियो बुक्स के बारे में, जो कि खास करके बनाया गया है क्रिएटर्स के लिए। ऑडियो बुक्स का इस्तेमाल करके आप अपने पॉडकास्ट, मूवीज, वीडियो गेम्स या जहां भी ऑडियो का इस्तेमाल होता है उनमें अपना कस्टम साउंड इफेक्ट्स दे सकते हैं। ऑडियो बुक्स के वैसे तो बहुत सारे पार्ट है, लेकिन सारे पार्ट हम इस वीडियो में नहीं देखेंगे क्योंकि ये वीडियो थोड़ी कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। इसीलिए आज की वीडियो में सिर्फ हम टेक्स्ट टू साउंड इफेक्ट्स वाला पार्ट ही देखेंगे, जिसमें हम लोग सिंपल साउंड इफेक्ट से लेकर थोड़े कॉम्प्लेक्स लेयर्ड साउंड इफेक्ट्स बनाकर देखेंगे और चैलेंज करेंगे ऑडियो बुक्स की कैपेबिलिटी को कि क्या वो हमारे टेक्स्ट प्रॉम्प्ट्स पर खरा उतरता है या नहीं। एंड अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो नीचे कमेंट्स में बताना। ऑडियो बुक्स से रिलेटेड और भी वीडियोस मैं इस चैनल पर लेकर आऊंगा। विदाउट एनी फर्दर डिले चलते हैं अपनी स्क्रीन के अंदर। सो टू गेट स्टार्टेड आपको बस इस लिंक audiobooks.metademolab.com लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इनिशियल एक्सपीरियंस देखते हैं यहाँ पर। Using simple text or audio prompts. ऑडियो बुक्स वेयर एवरीवन कैन मेक अ साउंड विद एन आइडिया। मैं आपको दिखाता हूँ अब इसके क्या क्या कैपेबिलिटीज हैं। तो सबसे पहले तो ऑडियो बुक्स स्पीच जनरेट कर सकता है किसी भी ऑडियो सैम्पलिंग को सुनकर। एक तरह से वॉइस क्लोनिंग की तरह काम करेगा। उसके बाद आप इसको कुछ डिस्क्राइब कर सकते हो और उसके अकॉर्डिंग ये अपनी स्पीच जनरेट करके देगा। फिर आप अपने किसी वॉइस को रीस्टाइल करवा सकते हो। जैसे आपने कोई इसको ऑडियो सैंपल दिया, उसके बाद आपने कोई डिस्क्रिप्शन लिखी, तो उसके अकॉर्डिंग ये रीस्टाइल कर देगा। एंड यहाँ पर है साउंड इफेक्ट, मैजिक इरेजर और लास्ट में आता है साउंड इनफिलिंग। आज की वीडियो के लिए सिर्फ साउंड इफेक्ट्स वाले पार्ट को देखेंगे। सो ऑल वी नीड टू डू इज यहाँ पर हमें सिंपल कोई भी साउंड इफेक्ट डिस्क्राइब करना है। तो हम लोग शुरुआत करेंगे बिल्कुल आसान साउंड इफेक्ट से और धीरे धीरे हम इसको लेयर करते जाएंगे। टोटल 5 साउंड इफेक्ट्स बनाकर देखेंगे, आसान से मुश्किल की तरफ जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे आसान से, रेन विद थंडरिंग। उसके बाद मुझे यहाँ पर जनरेट पे क्लिक करना है एंड विद इन 30 सेकंड इसने मुझे 2 साउंड इफेक्ट्स बनाकर दे दिए हैं। लेट्स सी, पहले वाला सुनते हैं। नॉट बैड। दूसरा सुनते हैं। आसान वाला इसने बहुत अच्छे से किया है। इसको हम डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ से। बढ़िया बात यह है कि ये वेब फॉर्म में डाउनलोड हो रहा है, तो हमें पहले से ही हाई क्वालिटी ऑडियो देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं सीधा लिख देता हूँ जो हमने अपना प्रॉम्प्ट लिखा था, रेन विद थंडरिंग। चलो अब थोड़ा सा मुश्किल प्रॉम्प्ट देते हैं इसको। तो यहाँ पर मैंने इसको बोला है, आई वांट अ सांबर डियर अलार्म कॉल। जंगल के अंदर जो सांबर डियर की अलार्म कॉल है वो सबसे ज्यादा ट्रस्टेड मानी जाती है। अगर सांबर डियर अलार्म कॉल कर रहा है तो यानी कि टाइगर बहुत पास में है उस एरिया। नाउ लेट्स सी कि उस इफेक्ट को जनरेट कर पाएगा नहीं। जनरेट पे क्लिक करते हैं। ओके, तो इसने फिर से हमें 2 रिजल्ट्स दे दिए हैं। पहला सुनते हैं। पहले वाला उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा। एक बार हम असली सांबर डियर की साउंड सुनते हैं। ये टाइगर दिख गया। लेट मी नो इस प्रॉम्प्ट को हम और किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। तो अभी हम लोग कुछ और ट्राई करके देखते हैं। जंगल से निकलकर किसी और जोनर में जाते हैं। लेट्स सी, सुपर फास्ट फरारी विद शिफ्टिंग गियर। ये टाइप करते हैं, सुपर फास्ट फरारी विद शिफ्टिंग गियर्स। जनरेट। ओके, सुनते हैं। दूसरा सुनते हैं। ये ज्यादा अच्छा है। इसको डाउनलोड कर लेते हैं। चलो अब एक और ट्राई करते हैं। इसमें हम लोग अब क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें ट्विस्ट लेकर आएंगे, थोड़ी चीजें और करेंगे इसके अंदर। क्राउड चीयरिंग इन अ क्रिकेट ग्राउंड लाउडली। चलो ये सुनते हैं और इसको थोड़ा और मुश्किल बना देते हैं। विद कमेंट्री इन द
बैकग्राउंड। तो अब थोड़ा सा मुश्किल इसको प्रॉम्प्ट हमने दिया है, देखते हैं ये कंप्लीट इसको बना पाएगा या नहीं। तो हमने लिखा ए क्राउड चीयरिंग इन ए क्रिकेट ग्राउंड लाउडली विद कमेंट्री इन द बैकग्राउंड ऑफ अ क्रिकेट मैच जनरेट। क्योंकि देखो सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, आपको किसी भी तरह का साउंड इफेक्ट चाहिए हो सकता है, आप कोई ऑडियो बुक बना रहे हो, आप कोई गेम में कस्टम साउंड इफेक्ट देना चाहते हो, आप किसी मूवी सीन में साउंड इफेक्ट देना चाहते हो, ट्रैवल डॉक्यूमेंट्रीज बनाते हो, आप ट्रैवल व्लॉग्स बनाते हो। तो अगर आप इस तरह से डिस्क्राइब करोगे इसको नेचुरल लैंग्वेज में, तो यू कैन टाइप एनीथिंग इन दिस बॉक्स और ये आपको साउंड इफेक्ट निकाल कर दे देगा। चलो अब देखते हैं रिजल्ट कैसा आया। लास्ट में थोड़ी सी कमेंट्री आई थी। बेटर काफी बेटर है। इसने मतलब कहीं ना कहीं उस फील को, उस वाइब को जगाए रखा है कि हाँ थोड़ी बहुत हल्की बहुत कमेंट्री भी चल रही है, थोड़ी बहुत आवाज ऐसे जाती है। अब जो डेली लाइफ में साउंड इफेक्ट्स यूज होते हैं ना, वो ट्राई करके देखते हैं इसमें, जैसे कि वुश, हिट, सस्पेंस, ये सब चीजें। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ सिनेमैटिक सस्पेंस थ्रिलर, ये लिख देते हैं हम, देखते हैं। नाइस, बीच में वियर्ड सा कुछ आया था। ठीक है, तो मैंने अपना कंक्लूजन दे दिया है यहाँ पर कि कुल मिलाकर आप ट्राई आउट करके देख सकते हो इस टूल को, बट अभी तो सिर्फ ये रिसर्च फेज के अंदर ही है, डेमो हमने अभी इसका देखा है। आने वाले टाइम में ये इंप्रूव होगा तो फिर से इसकी एक वीडियो लेकर आएंगे और फिर से ट्राई आउट करके देखेंगे कुछ सेम प्रॉम्प्ट्स लगाकर। ऐसा नहीं है कि इसने बहुत ही बुरा साउंड इफेक्ट जनरेट करके दिया है, बट हाँ इसमें इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है। लेट मी नो इन द कमेंट्स कि आपने इसको ट्राई आउट करके देखा या नहीं, और मैंने ही कुछ गलतियां करी हूँ इसको ट्राई आउट करने में या इसकी पूरी कैपेबिलिटीज को ट्राई आउट करने में, तो वो भी मुझे नीचे कमेंट्स में बताना है, क्योंकि मैं तो पहली बार ट्राई करके देख रहा था इसको आपके सामने, और क्या चीजें हम इसमें इंप्रूव कर सकते हैं एज अ प्रॉम्प्ट, ताकि हमें बेटर आउटपुट निकाल कर दे सके। फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। मेरा नाम है निष्काम भाटिया, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।